Assalamu alaikum students, I hope you all would be doing great. So today we are here with another video that is about paraphrasing and paraphrasing techniques and how to apply them. So we start with our lecture with what is paraphrasing. Let's see the definition. Paraphrasing is rewriting of text in your own words. So let's see what is paraphrasing. It is a rewriting of text in your own words. You rewrite your ideas in your simple language. It is also used to clarify meaning, to enhance your meaning, or to give explanation of your meaning. It is also used to shorten a longer statement but keeps the main idea. We use paraphrasing to shorten the longer statement, but your essence, your main idea, your crux of your paragraph or your given text must not be disturbed. It is a way to enhance vocabulary. You can enhance your vocabulary by doing paraphrasing. You're building blocks of speech. Here is another definition of paraphrasing. When you paraphrase a source, you are simply taking the author's words and making them your own. आप क्या करते हो? Author के अल्फाज लेते हो, जो writer है उसने जो कुछ लिखा है, आप उसी के words को लेके, उसी के main idea को लेके अपने अल्फाज में convert कर देते हो, ठीक है? Simplify कर देते हो, उसको easy बना देते हो, उसको explain कर देते हो. Paraphrasing may be slightly shorter than the original source and is the most commonly used method of integrating an author's words into one's own work. अच्छा, paraphrasing में क्या होता है कि आप जो एक आपको for example paragraph दिया गया है ना, उसकी अगर आपने paraphrasing करनी है तो आप क्या करोगे, आप अपने original text जो आपके पास है, original source है आपका, original आपका data है, उसको आपने minimize कर देना होता है, shorter होता है वो उस original text से, ठीक है, as compared to the original one. लेकिन क्या होता है, इसका main target क्या है कि आपने writer के जो words हैं, writer की जो intentions हैं और writer का जो सारी details हैं या उसके ideas हैं, आप उनको अपने अल्फाज में या अपने work में इस्तेमाल करते हैं. For example, it is used in thesis writing in this way. इसकी एग्जाम्पल आगे जाके भी दूंगी, देन इट वुड बी क्लियर टू यू. हेयर सम मोर वर्ड्स टू यू नो मेक यू फेमिलियर विद पैराफ्रेजिंग आर. इट एक्सप्रेस द मीनिंग ऑफ समथिंग रिटन और स्पोकन. बहुत हो सकते हैं, स्पोकन भी लैंग्वेज हो सकती है कोई, और रिटन टेक्स्ट भी हो सकता है, ठीक है. यूजिंग डिफरेंट वर्ड्स स्पेशली टू अचीव ग्रेटर क्लैरिटी. आप क्या करते हो जब अपनी पैराफ्रेजिंग करते हो, आपको एक पैराग्राफ दिया गया है, जब उसकी पैराफ्रेजिंग आपने करनी है तो आपने उसमें डिफरेंट वर्ड्स यूज़ करने होते हैं, क्लैरिटी देनी होती है. फॉर एग्जांपल पैराफ्रेजिंग का जो ओरिजिनल सोर्स है, ओरिजिनल टेक्स्ट है, उसमें कुछ बातें ऐसी हो सकती हैं जो कि आपको उस टाइम पे समझ नहीं आती, लेकिन जब आप अंडरस्टैंड करते हैं तो अपने अल्फाज में जब लिखेंगे तो आप उसको क्लियर वे में लिखेंगे, ताकि जो पढ़ने वाला है उसको समझ आ सके किसी भी मेन आइडिया की या किसी भी डिफ़िकल्ट आइडिया की, ठीक है. व्हाई इज़ पैराफ्रेजिंग इंपॉर्टेंट? द क्वेश्चन व्हाई वी डू पैराफ्रेजिंग, व्हाई इट इज़ इंपॉर्टेंट, व्हाट इज़ इट्स सिग्निफिकेंस. तो फिर आपको पता लगता है कि गुड पैराफ्रेजिंग स्किल्स आर नेसेसरी टू क्रिएट गुड समरीज, प्रिपेयर फॉर टेस्ट, answer is essay test questions, and avoid plagiarism when researching report. Now the word plagiarism may be new to you. Let explain its meaning. You can see here again the answer of the question, why is paraphrasing important? To avoid plagiarism. So plagiarism kya hai? Copying someone else's words and or ideas without giving credit to the author. It is a serious offense in the academic world. Okay, plagiarism is something different, something that is an offense in academic world. You are not supposed to copy someone's work without giving them credit. The second part of our discussion was paraphrasing techniques and how to apply it. पहला पार्ट था व्हाट इज़ पैराफ्रेजिंग. यू पीपल मे हैव अ गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ दैट कि पैराफ्रेजिंग होती क्या है. उसको हम अपने ओरिजिनल टेक्स्ट को से वो छोटी होती है, उसको शॉर्टर फॉर्म में लिखते हैं, और उसके अलावा ये है कि आपको पैराफ्रेजिंग से ऑथर के अल्फाज को आप अपने अल्फाज में यूज़ करते हैं, यानी अपने वर्ड्स बना के उसको अपने वर्क में यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है. अब नाउ वी विल सी व्हाट आर पैराफ्रेजिंग टेक्निक्स.
ओके, रीड योर टेक्स्ट पैराग्राफ, आपका टेक्स्ट भी हो सकता है वो पैराग्राफ भी हो सकता है, ठीक है, स्लैश का मतलब होता है दोनों में से एक चीज़, एंड इंश्योर डैट यू अंडरस्टैंड इट। फर्स्ट टारगेट क्या है कि आपको समझना है पहले कि आपका टेक्स्ट पैराग्राफ में बात क्या हो रही है, ठीक है। अगर आप फुली अंडरस्टैंड कर रहे हैं, आपने उसको कंप्रीहेंड कर ली है, उसके बाद आप पैराफ्रेजिंग पे आएंगे, ठीक है। राइट डाउन योर ओन आइडियाज़ विदाउट लुकिंग एट द ओरिजिनल। इसके बाद क्या स्टेप लें कि अपने आइडियाज़ को लिखें जो आपको समझ आई है, लेकिन आपने ओरिजिनल टेक्स्ट को, ओरिजिनल पैराग्राफ को, ओरिजिनल सोर्स को नहीं देखना, ठीक है। एक दफ़ा रीडिंग दे दी पैराग्राफ को या टेक्स्ट को, उसके बाद अपने अल्फाज में उसको लिखने की कोशिश करें। देन क्या करें, यूज सिनोनिम्स और चेंज द वर्ड ऑर्डर ऑफ योर सेंटेंस। सिनोनिम्स यूज़ करें एक वर्ड की जगह, अगर कोई एक लाइन लिखी गई है, इट इज़ वेरी ब्यूटीफुल, यू कैन से इट इज़ वेरी अट्रैक्टिव, इट इज़ वेरी अडोरेबल, इट इज़ वेरी यू नो मेसमराइजिंग। तो आप अपने अकॉर्डिंग टू योर स्टेटमेंट अपने सिनोनिम्स चेंज करें, सेम वर्ड्स जो है ओरिजिनल टेक्स्ट में से यूज़ नहीं करेंगे आप, ठीक है। कंपेयर विद द ओरिजिनल टू सी वेदर यू आर कन्वेइंग द सेम मीनिंग। जब आपने उसको लिख लिया, अपने अल्फाज में कन्वर्ट कर लिया, सिनोनिम चेंज कर दिया, सेंटेंस का ऑर्डर चेंज कर दिया, देन यू विल सी इज़ इट कन्वेइंग द सेम मीनिंग दैट द ओरिजिनल टेक्स्ट वाज कन्वेइंग। तो कंपैरिजन करोगे दोनों चीज़ों का, अपने टेक्स्ट का भी जो आपने खुद से लिखा है उसको पैराफ्रेज किया है, एज वेल एज द ओरिजिनल वन जिसकी तरफ से आइडिया समझ के आपने उसको पैराफ्रेज करना स्टार्ट किया था, ठीक है। टिप्स, देयर आर सम टिप्स फॉर पैराफ्रेजिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल, थिंक अलाउड एज यू लुक अवे फ्रॉम द टेक्स्ट, ठीक है। आपने फर्स्ट ऑफ ऑल, आपके पास कोई टेक्स्ट होगा, कोई मटेरियल होगा, डेटा होगा, देन ही आप उसको पैराफ्रेज करोगे ना। तो सबसे पहले आप उसको क्या करो, टेक्स्ट को जो आपने देख, आपने पढ़ लिया, उसको आपको आइडिया समझ आ गई, अंडरस्टैंड कर लिया आपने, और फिर क्या करो, उसको सोचो कि आपको क्या बात समझ आई है, आपने क्या सोचा है, मतलब आपको क्या आइडिया आपने ग्रैस्प किया उस पैराग्राफ में से या उस टेक्स्ट में से, ठीक है। सेकंड इज़ फोकस ऑन मेन आइडिया। आपको एक पैराग्राफ पढ़ा, उसमें कोई ना कोई मेन आइडिया तो होगा ना, कोई थीसिस स्टेटमेंट होगी, कोई क्रक्स होगा, कोई उसकी जो है हाईलाइटिंग स्टेटमेंट होगी, तो उस पर फोकस करें, उसको अटेंशन पे करें, ठीक है। डोंट वरी अबाउट ग्रामर, री स्टेट आइडिया फर्स्ट। आपने ग्रामर के बारे में परेशान नहीं होना कि पहली ही अटेम्प्ट में हम सब कुछ परफेक्ट कर लें, नो। यू फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट यू विल डू, यू विल ओनली राइट डाउन द आइडियाज़ दैट आर इन योर माइंड, ओके, इन योर सिंपल लैंग्वेज विदाउट टेकिंग इनटू कंसिडरेशन द इश्यूज ऑफ ग्रामर। फोर्थ स्टेप है, इफ़ यू कांट पैराफ्रेज आफ्टर रीडिंग, इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू गो बैक एंड री रीड टू क्लैरिटी और टू क्लैरिफाई इन्फॉर्मेशन। फिर अगर आपको लगता है कि आप भूल गए हैं, फॉर एग्जांपल, या आपको आइडिया की समझ नहीं आई, तो क्या करें, देर इज़ नो यू नो शेम इन गोइंग बैक एंड सीइंग द टेक्स्ट अगेन, क्योंकि आपने जब तक उसको कंप्रीहेंड नहीं करना अपने ओरिजिनल टेक्स्ट को अच्छे से, यू आर नॉट इन अ पोजिशन ऑफ पैराफ्रेजिंग। लास्ट पे देखें, रिव्यू योर पैराफ्रेज लुकिंग फॉर एरर्स एंड कम्प्लीटनेस। एट द एंड क्या करें, रिव्यू करें, रीलुक करें अपने पैराग्राफ को जो आपने खुद से लिखा है, उसको पहले समझा था उसके आइडिया को, फिर अपने सिंपल वर्डिंग यूज़ किया सिनोनिम में, और फिर एरर फ्री करने के लिए उसको आप क्या करें, रिव्यू करें और रीथिंक करें कि एवरीथिंग इज़ इंक्लूडेड इन द पैराग्राफ और समथिंग इज़ मिसिंग, इफ़ समथिंग इज़ मिसिंग देन एड अप, ठीक है। इस तरह आपका एक फाइनल ड्राफ्ट जो है वो रेडी हो जाएगा पैराफ्रेजिंग का, ठीक है। ओके, देयर आर सम टेक्निक्स फॉर पैराफ्रेजिंग। रिमेंबर डेट दीज टेक्निक्स शुड ओनली बी यूज वंस यू हैव इंश्योर्ड यू फुली अंडरस्टूड द टेक्स्ट। डोंट ट्राई टू पैराफ्रेज द टेक्स्ट यू हैव नॉट अंडरस्टूड। आप जब तक चीज़ को समझेंगे नहीं, हाउ कैन यू बी इन अ पोजिशन टू एक्सप्रेस इट, ठीक है। जब तक आपने समझा ही नहीं है, तो फिर आप कैसे किसी को बताओगे, किसी को एक्सप्लेन कर सकोगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, द प्रायोरिटी और द फॉरमोस्ट थिंग इज to understand or to comprehend your original text. Here are some examples, some techniques that can be used for paraphrasing your text. First of all, using synonyms. Synonyms क्या होते हैं, words that mean the same, जिनके meaning same होते हैं, ठीक है। उन्होंने कहा सबसे पहला technique में क्या आता है कि आप synonyms को use करें। For example, the method for the need for investor, there are two columns. First one is source text एंड सेकेंड वन इज़ पैराफ्रेज। सोर्स टेक्स्ट का टेक्स्ट का मतलब है ओरिजिनल टेक्स्ट, ठीक है, ओरिजिनल सोर्स आपका, जहाँ जिसको आप पैराफ्रेज करेंगे बाद में। द नीड फॉर इन्वेस्टर टू अर्न अ कमर्शियल रिटर्न में पुट अपवर्ड प्रेशर ऑन प्राइसेस, ठीक है। अब देखें, जिन वर्ड्स को हाईलाइट किया है उनकी जगह हम लोगों ने उनके पैरा जो है सिनोनिम यूज़ कर दिए, यानी पैराफ्रेजिंग में देखो
लिखा हुआ है, द नीड फॉर प्रॉफिट इज लाइकली टू पुश अप प्राइसेस। दोनों बातें सेम है, दोनों तरफ मेन आइडिया एक ही बात हो रही है कि जो कमर्शियल इन्वेस्टर जो हैं वो कमर्शियल फॉर्म में इन्वेस्ट जब अर्न करना चाहते हैं तो फिर क्या होता है, कीमतें बढ़ जाती हैं। सेकंड में अगर आप पैराफ्रेजिंग वाले देखो, प्रॉफिट की नीड जब होती है उनको तो फिर क्या होता है, कीमतें बढ़ा देते हैं ताकि उनको ज़्यादा उस पर फ़ायदा मिले। तो क्या है, दोनों तरफ एक ही बात हो रही है। तो हमने मे को इज़ लाइकली टू से वो कर दिया, रिप्लेस कर दिया, अपवर्ड प्रेशर्स ऑन वो पुशअप कर दिया। तो दोनों बातें सेम थी, बढ़ाना इंक्रीज़ भी कर सकते थे, ठीक है, इंक्रीज़ भी आ सकता है वर्ड। तो उन्होंने कहा कि उस तरह आप क्या करें कि सिनोनिम्स को रिप्लेस कर दें अपने ओरिजिनल टेक्स्ट के साथ। हियर मे इज़ रिप्लेस्ड विद इज़ लाइकली टू एंड पुट अपवर्ड प्रेशर ऑन इज़ रिप्लेस्ड विद पुशअप। But be careful while using synonyms. Many words have several meanings depending on context, and you have to think about the synonyms which expresses the right meaning for the particular text. ऐसा होता है कि एक वर्ड के कई सिनोनिम्स होते हैं, तो आपने अपने कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंगली वो वर्ड यूज़ करना। ये नहीं करना कि इसका इस एक वर्ड का सिनोनिम जो है फॉर एग्जांपल ब्यूटीफुल है और हम कहते हैं अडोरेबल है, अब आपने देखना है कि उस कॉन्टेक्स्ट में पूरा उतर भी रहा है अडोरेबल ब्यूटीफुल की जगह। हो सकता है वहाँ अट्रैक्टिव आना हो, सकता है वहाँ मेसमराइजिंग आना हो, सकता है वहाँ कोई और वर्ड उसका सिनोनिम यूज़ होना हो। तो आपने अपने कॉन्टेक्स्ट को जहन में रखते हुए अपना सिनोनिम यूज़ करना है, ठीक है। सेकेंड टेक्निक क्या है, चेंजिंग द फॉर्म ऑफ वर्ड्स। वर्ड्स की जो फॉर्म है ना, जिस तरह स्ट्रक्चर हुआ हुआ जिस तरह उसको चेंज कर दो, या फिर आप जैसे फॉर्म वर्ड की फॉर्म्स होती हैं उसको चेंज कर दें। फॉर एग्जांपल सोर्स टेक्स्ट में लिखा हुआ है, प्राइवेटाइजेशन हैज़ फेल्ड ऑन सेवरल काउंट्स। अब दूसरी तरफ लिखा हुआ है, बेलियस एंड मैकलिनेज 2007, यानी किसी ने डेफिनेशन दी है, उसमें है पॉइंट आउट दैट द फेलियर ऑफ प्राइवेटाइजेशन इज ड्यू टू मैनी फैक्टर्स। हैज़ फेल्ड का मतलब हमने चेंज कर दिया द फेलियर, और बाकी हमने हमने पूरे सेंटेंस के स्ट्रक्चर को भी चेंज कर दिया, ठीक है। हमने उसके बाद सेवरल काउंट्स को चेंज कर दिया, ड्यू टू मैनी फैक्टर, ड्यू टू मैनी रीजन, ड्यू टू मैनी एलिमेंट्स। आप उसको अपने वर्ड्स को चेंज करके उसी आपका देखें आइडिया डिस्टर्ब नहीं हो रहा, बट आपकी वर्डिंग चेंज हो रही है। कई दफ़ा हम सिनोनिम से रिप्लेस कर रहे हैं और कई दफ़ा हम फॉर्म ऑफ वर्ड से रिप्लेस कर रहे हैं, ठीक है। नाउ मूविंग टूवर्ड्स द थर्ड टेक्निक विच इज़ चेंजिंग द ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर। ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर चेंज करते हैं कैसे, फर्स्ट वाला कॉलम देखें उसमें है, वेल मैनी गवर्नमेंट्स हैव टेकन स्टेप टू इम्प्लीमेंट प्राइवेटाइजेशन प्रोग्राम्स, प्रोग्रेस हैज़ बीन स्लोअर देन वाज एंटिसिपेटेड इन द अर्ली 1980s। प्राइवेटाइजेशन के लिए मैनी गवर्नमेंट जो थी उसने स्टेप्स लिए हैं, बहुत ज़्यादा अपने इकदाम किए हैं, लेकिन जो उसमें प्रोग्रेस दिखाई दे रही है ना, उसकी जो जितनी कामयाबी हासिल हुई है बड़ी स्लो नज़र आती है, ठीक है। एंटिसिपेट का मतलब जितनी सोची गई थी, जितना प्रेडिक्ट किया गया था उस तरह की नहीं हुई। अब पैराफ्रेजिंग में देखो, although the implementation of privatization programs have been a priority for many governments, progress in the area has not been as rapid as expected in the early 1980s. अब दोनों तरफ देखो तो वर्डिंग चेंज होगी, ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर चेंज हो गया, लेकिन सेंस वहाँ पे सेम ही रही है, ठीक है। नाउ द फोर्थ वन, यूजिंग सेवरल टेक्निक्स। इसमें आप क्या करोगे, इसमें करेंगे फाइनल एग्जांपल में आप करें, यू विल नोटिस दैट द ऑर्डर इन विच इन्फॉर्मेशन इज प्रेजेंटेड इज डिफरेंट इन द पैराफ्रेज। डिफरेंट वर्ड्स फॉर्म हैज़ बीन रिप्लेस्ड और यू नो अफेक्टिव हैज़ बीन रिप्लेस्ड विद रेगुलेटेड इफेक्टिवली, सिनोनिम्स हैव बीन यूज्ड। तो इसमें हमने क्या किया, सारी टेक्निक आप क्या करोगे, इसमें करेंगे फाइनल एग्जांपल में आप करें, यू विल नोटिस दैट द ऑर्डर इन विच इन्फॉर्मेशन इज प्रेजेंटेड इज डिफरेंट इन द पैराफ्रेज। डिफरेंट वर्ड्स फॉर्म हैज़ बीन रिप्लेस्ड और यू नो अफेक्टिव हैज़ बीन रिप्लेस्ड विद रेगुलेटेड इफेक्टिवली, सिनोनिम्स हैव बीन यूज्ड। तो इसमें हमने क्या किया, सारे टेक्निक्स के साथ यूज़ कर लिया, यानी हमने सिनोनिम भी इसमें यूज़ कर लिया इस फोर्थ टेक्निक के अंदर। इसमें हम लोगों ने चेंजिंग फॉर्म की वर्ड्स को भी चेंज कर दिया, वर्ड की सॉरी फॉर्म्स को भी चेंज कर दिया, और साथ हमने इसका ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर भी चेंज कर दिया। तो हम क्या कर सकते हैं, हम सारे के सारे प्रोसीजर्स, सारे के सारी टेक्निक्स को एक साथ भी यूटिलाइज कर सकते हैं और एक टेक्निक्स को भी कर सकते हैं, बट इट इज़ इंपॉर्टेंट टू यूज़ ऑल द टेक्निक्स सो दैट योर पैराग्राफ और योर पैराफ्रेजिंग मे बी डिफरेंट फ्रॉम द ओरिजिनल वन। वन थिंग टू बी नोटेड दैट सक्सेसफुल पैराफ्रेजिंग रिक्वायर्स द यूज ऑफ मल्टीपल टेक्निक्स ईच टाइम। इट इज़ नॉट सफिशियंट सिंपली रिप्लेस द कीवर्ड्स विद सिनोनिम्स, एंड इन फैक्ट दिस इज अ कॉमन मिस्टेक अमंग मेनी स्टूडेंट्स लर्निंग टू पैराफ्रेज। चेंजिंग द स्ट्रक्चर ऑफ द सेंटेंस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट टू फिट द सेंटेंस इन टू योर पैराग्राफ इफेक्टिवली। सो नाउ वट यू आर गोइंग टू कीप इन योर माइंड डैट it is not necessary that using one technique is important. You can use several techniques so that your paraphrasing may look you know
मे लुक प्रो, आपको ये ना लगे कि किसी बच्चे ने बैठ के कुछ काम कर दिया, बट इट वन यू विल यूज़ डिफरेंट टेक्निक यू विल बी एबल टू एक्सप्रेस योर आइडिया मोर इफेक्टिवली. आई होप यू पीपल हैव गेट द आइडिया. रीरीड द टेक्स्ट अगेन एंड इंशाल्लाह यू विल गेट मोर एंड मोर क्लैरिटी. टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़.